नानी हाँ अपनी गाय कौन सी है? अपनी गाय देसी अच्छा जबकि सूरज उग गया बंग किरण गा के थू पर पड़े अच्छा, मतलब बे हम गाँव में पर- गुण होए वो गाँव में गुण हो जे बंग तू किरण पर सूरज की जो किरण होए ना हाँ वो बंग थू पर गा के पड़े थू ही पर पड़े अच्छा पर देसी गाय में गुण बहुत हो जबकि सूरज की किरण पर पड़े ना बंग गाय में बहुत गुण होए वो घी खावन तो सब रोग कटा है अच्छा। गुणगार होए वो घी